कोखराज थाना के बिदनपुर रेलवे स्टेशन पर इलाहाबाद की तरफ से आ रही एक गाड़ी में एक अज्ञात लड़की इंजन में फंस गई, जो काफी समय तक फंसी रही। जैसे ही गाड़ी बिदनपुर स्टेशन पर पहुंची, लोगों में अफरा तफरी मच गई। आपको बता दें कि उत्तर मध्य रेलवे के इलाहाबाद मंडल के भरवारी सहायक स्टेशन सोमचंद ने बताया कि MJ-PJ मालगाड़ी अपलाइन भरवारी स्टेशन से 5:39 पर भरवारी से गुजर रही थी। डाउन लाइन पर आ रही गाड़ी के ड्राइवर ने स्टेशन मास्टर को जानकारी दी, मालगाड़ी के इंजन के कपलिंग में लड़की फंसी हुई है। स्टेशन मास्टर सोमचंद ने बिदनपुर स्टेशन मास्टर को जानकारी दी। मालगाड़ी रोककर गाड़ी के कपलिंग से लड़की का शव निकाला गया। कौशाम्बी से अनिल कुमार पाठक की रिपोर्ट।